Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. Alhamdulillahilladhi kafa wa salamun ala ibadihilladhin astafa amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء شعبة من الإيمان أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم عزیزوں بزرگوں اور دوستوں قرآن مجید کی آیت میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے یہودیوں کو خطاب کرتے ہوئے یاد کرو وہ وقت جب ہم نے تمہیں فرعون کی نسل فرعون کی آل سے چھٹکارا عطا کیا فرعون اور اس کی آل اور فرعونی تمہیں دردناک عذاب دیتے تھے بہت تکلیف پہنچاتے تھے کیا تکلیف ہے کیسی پریشانی میں مبتلا کرتے تھے دو عذابات اللہ نے آیت میں ذکر فرمائے یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم تمہارے لڑکوں کو ذبح کر دیتے تمہارے لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دیتے لڑکوں کو ذبح کر دیا جاتا لڑکیوں کو نوکر باندی غلام بنانے کی نیت سے چھوڑ دیا جاتا کام کرنے کے لیے پھر کوئی ہمیں نہیں ملے گا اس آیت کے تحت میں ہمیں موجودہ حالات میں فرعون کی عذابات کی بدلی ہوئی شکل اس زمانے میں کیا ہے وہ سمجھنا ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے کی خبر سن کر اپنی کرسی بچانے کے لیے اپنی سلطنت بادشاہت بچانے کے لیے لاکھوں لڑکوں کو ہزاروں لڑکوں کو فرعون نے ذبح کر دیا اور بنی اسرائیل کی عورتوں کو نوکر باندی غلام بنا لیا صرف اس لیے کہ ہماری سلطنت پہ کوئی آنچ نہ آئے ہماری کرسی کوئی نہ چھینے بالکل اسی کی بدلی ہوئی شکل اس زمانے میں مسلمانوں کو موب لنچنگ کے ذریعے سے مار دو جھوٹے الزامات میں جیل کر دو گو کشی کے نام پہ مار دو بھارت ماتا کے نام پہ مار دو جے شری رام کے نام پہ مار دو کسی نہ کسی بہانے سے مسلمان نوجوانوں کو ٹارگٹ کیا جائے یہ یذبحون ابناءہم کی شکل ویستحیون نساءہم اور لڑکیوں کو اپنی نوکر اور باندی بنا لینا اس زمانے میں جبرن اور زبردستی سے تھا اس زمانے میں پیار محبت کی چکر سے ہے کہ مسلمان لڑکیوں کو اپنی باندی اور نوکر اس سے آگے بعض باتیں کڑوی بلکہ حق پر ہوتی ہیں سننا پڑتا ہے کڑوی دوا لینا پڑتا ہے مرض جب بڑھ جاتا ہے تو پھر علاج بھی بڑھ جاتا ہے یہاں تک کوشش اور پلاننگ کی جائے گی محبت کی جال میں کہ مسلمان لڑکی کو بازاری بنا دیا جائے گا اسے کسی کلب کی رکھیل بنا دیا جائے گا جسم بیچ کر زندگی گزارنے پر مجبور کر دیا جائے گا
मौजूदा हालात के तनाजुर में जिसे हर मुसलमान को शिकायत है, अपनी मुसलमान बहनों के गैर मुस्लिम लड़कों के साथ चले जाने की ये खबर, ये अंदोहनाक हालात किसी पर मख्फी नहीं हैं। हर नौजवान जानता है, सोशल मीडिया का ज़माना है, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर हर आए दिन कहीं ना कहीं, ना शहर महफूज, ना गांव देहात महफूज, ना दीनदार घरानों की लड़कियां महफूज, ना दुनियादार घरानों की लड़कियां महफूज। वजह क्या है? सबसे पहली चीज़, मुसलमान मर्द औरत सब में ईमान की अज़मत पैदा होने की ज़रूरत है। अल्लाह ने कलीमा और ईमान जो हमें अता किया, उसकी अज़मत पैदा करो। ये दौलत सबसे अजीम दौलत है। हज़रत क़ारी तय्यब साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, ईमान और हिदायत की दौलत असल है, बाकी दुनिया की तमाम नेमतें उसके ताबे हैं। अगर ईमान की नेमत के बग़ैर दुनिया की सारी नेमतें मिल जाएं, वो नेमत नहीं है, वो ज़हमत और अज़ाब है। फिरौन के पास क्या कमी थी, कारून के पास क्या कमी थी, वक्त के शद्दाद के पास क्या कमी थी? उसी हिदायत की कमी थी कि हिदायत न होने पर फिरौन अपनी सल्तनत के बावजूद भी हलाक हुआ, कारून अपने ख़जाने के बावजूद भी हलाक हुआ। माल, दौलत, ओहदे, सल्तनत, ये सब चीज़ें तब नेमत हैं जब ये हिदायत के ताबे होकर आएं। अगर ये हिदायत से खाली हों, ईमान से खाली हों, तो फिर यही अजाब का ज़रिया बन जाती है। ईमान की अजमत अगर जाननी हो, ईमान की हकीकत, उसका मकाम मालूम करना हो, दसियों बार सहाबा की ज़िंदगियां, उनकी कुर्बानियां सुन चुके हो, पढ़ चुके हो, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से पूछो, उनकी तारीख़ पढ़ो, उनकी ज़िंदगी पढ़ो, दिल के कानों से सुनो। मक्का की ऐसी सरजमीन पर जहाँ की धूप से तिलमिला उठा जाता हो, वहाँ उन्हें गलियों में लिटाया जाए, पत्थर की चट्टान रखी जाए, कोड़े मारे जाएं और ईमान छोड़ने पर मजबूर किया जाए, फिर क्या वजह थी? हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाहु तआला अहद अहद कह रहे हैं, उस वक्त में शरीयत भी इजाज़त दे देती है कि जान बचाने के लिए आदमी कुफ्रिया कलिमात कहकर जान बचा ले, फिर भी क्यों? आदमी कुफ्र का कलिमा नहीं कह रहा है और अपने ईमान पर इस्तेकामत के साथ बाकी है। ईमान की अजमत, हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से पूछो, जब सूली देने के लिए ले जाया गया, आखिरी तमन्ना और ख्वाहिश मालूम की गई, तो जान बचाने के लिए हामी भरना, हाँ में हाँ मिलाना, कुफ्रिया कलिमात कह लेना, बुध की पूजा कर लेना, इसके बजाय दो रकात नमाज पढ़कर जान देने की तमन्ना जाहिर की, क्योंकि मालूम है कि बग़ैर ईमान के जीने के मुकाबले में ईमान के साथ मर जाना बेहतर है। हज़रत खब्बाब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से पूछो ईमान की अजमत, जिसकी आग उनके जिस्म के खून से, चर्बी से, चमड़ी से बुझ जाती हो, जिस्म की पीठ और कमर उनकी दागदार हो जाती हो, फिर भी वो ईमान और कलिमा छोड़ने तैयार नहीं है। आग के अंगारों पे लेटकर दुनिया में ही जहन्नम का सा मंजर महसूस कर लेना गवारा है, लेकिन ईमान छोड़ना गवारा नहीं है। ईमान की अजमत, हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला से पूछो, जालिम अबू जहल के बर्छे से जिस्म के दो टुकड़े हो जाएं और वो इस्लाम की पहली शहीदा खातून कहलाएं, ये गवारा है, लेकिन ईमान हाथ से छोड़ना गवारा नहीं है।
ईमान की अजमत हजरत जुबैर इब्नुल अवाम रजी अल्लाह तआलानु से पूछो, 8 साल का बच्चा कलीमा पढ़ लेने पर उनके चचा उल्टा लटका कर बोरिए में लपेट कर नीचे से धुआं देते हो, सांस लेना मुश्किल हो, 3-3 दिन तक भूखा रखा जाता हो, पानी ना दिया जाता हो, प्यास से तड़पाया जाता हो, फिर भी ईमान छोड़ने तैयार नहीं है। हजरत जुन्नीरा रजी अल्लाह तआलाना से पूछो, मारने वाला अबू जहल, मारने वाला वलीद, मारने वाला सफवान, ये सब के सब जालिम थक जाते हो, मारते मारते उनके हाथों में दर्द आ जाए, हजरत जुन्नीरा की बिनाई और आंखें चली जाएं, वो सब गवारा है, लेकिन ईमान से हाथ धोना और ईमान छोड़ना गवारा नहीं है। ईमान की अजमत सिर्फ इस उम्मत नहीं, इस उम्मत से पहले जो उम्मतें ईमान की खातिर जानें कुर्बान कर चुकी हैं। कुरान मजीद के 30वें पारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक वाकिया जिक्र किया, ईमान लाने पर वक्त का जालिम बादशाह खंदक खुदवा कर जो जो मुसलमान हो चुके हैं सबको आग में ढकेल रहा है। उस मौके पर एक माँ अपने दूध पीते बच्चे के साथ, दूध पीती बच्ची के साथ अपनी आंखों के सामने बच्चे को आग में, तन्नूर में या आग से जलती हुई तेल की कढ़ाई में देखकर तड़पता हुआ गवारा नहीं कर सकती है। वो माँ आगे पीछे होती है, तिलमिला उठती है। उस मौके पर उस माँ की गोद में दूध पीता बच्चा जो बोल नहीं सकता, जिसे जबान नहीं है, समझ नहीं है, वो छोटा मासूम बच्चा माँ की गोद से जुदा होकर जब वो तेल की कढ़ाई में जल रहा है, उस मौके पर लिखा है किताबों में उसकी सदा और आवाज है, या उम्मा ला तखाफी फइन्नकी अलल हक। अम्मी जान गम ना करें, डरे ना, हिम्मत ना हारें, आप हक की खातिर जान दे रही हैं। उनसे पूछो कि ईमान की खातिर जान दे देना कितना आसान है, कुफ्र का सौदा कर लेना, ईमान बेच देना कितना भारी लगता है। शोबे अबी तालिब में 3 साल दरख्त के पत्ते खाकर जीना गवारा है, वहाँ पर बच्चों को बिलबिलाता, माओं के सीने को सूख जाता और माओं के सामने बच्चों की आहें और उनकी सांसें उखड़ती हुई देखना उन माओं को गवारा है, लेकिन कभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन छोड़ना गवारा नहीं है। आज ये ईमान की अजमत मुसलमान लड़कों लड़कियों की ज़िंदगी और उनके दिलों से ख़त्म होती कम होती जा रही है, तो फिर किसी काफिर के साथ, किसी मुशरिक के साथ, किसी यहूदी के साथ, किसी अल्लाह के बागी और दुश्मन के साथ वो शादी भी कर रही हो, वो उसे बॉयफ्रेंड भी बना रही हो, वो अपना जिस्म भी उसे हवाले कर रही हो, आशिकी मुआशिकी के चक्कर में अपने ईमान का सौदा भी कर रही हो, ये वो हजरत अनस रजी अल्लाह तआलान्हु की वालिदा उम्मे सुलैम रजी अल्लाह तआलान्हा ईमान लाने पर पहले से जो शोहर मौजूद है उससे अपना रिश्ता तोड़ लेती हैं कि तू काफिर है और मैं मुसलमान हूँ, हमारा रिश्ता नहीं हो सकता। अपने पहले से हो चुके शोहर से भी ईमान लाने के बाद रिश्ता बाकी रखना गवारा नहीं है, और यहाँ पर गैर मुस्लिम से रिश्ते कायम किए जा रहे हैं सिर्फ मोहब्बत के चक्कर में। ईमान की अजमत उन खवातीन से, उन सहाबा से, उन सहाबियात से जब आदमी समझता और सीखता है, जैसा कि अभी आया, जिसने चमन की खातिर, जिस माली ने, जिस मालिक ने अपने बाग को, अपने चमन गुलिस्तान को सजाने के लिए, सवारने के लिए खून पसीना बहाया, वो जब किसी आंधी और तूफान के हवाले हो, उस पर क्या गुजरती है उसे पता चलता है। जिन्होंने ईमान की खातिर कुर्बानियां दी हैं उन्हें ईमान की अजमत का पता है। बाप दादाओं के खानदान से ईमान मिला है, खानदानी मुसलमान हैं, ईमान की खातिर कुर्बानी देना सीखा नहीं है, कुर्बानियों से ईमान आया नहीं है, तो ईमान किस आसानी से जिंदगी से निकल रहा है। युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा, सुबह का मुसलमान शाम काफिर, शाम का मुसलमान सुबह काफिर, ऐसे मुश्किल हालात से गुजरना पड़ रहा है।
जैसे हाथ में अंगारा लेना मुश्किल हो जाता है। सबसे पहले अपने बच्चों को ईमान की अजमत बताओ, लड़कियों को लड़कों को ईमान की अजमत बताओ, मर जाओ। ऐसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बैत ली, सहाबा से वादा लिया कि तुम्हारे ईमान का कमाल, ईमान की लज्जत, ईमान की हकीकत उस वक्त तक नसीब नहीं होगी जब तक कि तुम आग में कूद जाने को जिस तरह नफरत से देखते हो, डरते हो, इसी तरह ईमान में आने के बाद कुफर की तरफ जाने से डरो। जब तक ये कैफियत तुम में पैदा नहीं होगी, ईमान का कमाल पैदा नहीं होगा। आपने सहाबा को तालीम दी, तुम्हें जला दिया जाए, तुम्हें काट दिया जाए, तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, कुछ भी हो जाए, अल्लाह के साथ शिर्क न करो। इसीलिए कुरान मजीद की अहादीस की रोशनी में उलमा ने जो मसाइल तय किए, सुबह सूरज तुलू होते वक्त, शाम सूरज गुरूब होते वक्त नमाज न पढ़ो। इसमें अंदेशा है कहीं तुम सूरज की पूजा न करते हो, इस मौके पर कोई दूसरा पूजा कर रहा है, तुम उस वक्त नमाज पढ़ोगे तो ये डाउट होगा कि तुम भी उसकी तरह सूरज की पूजा कर रहे हो। पूजा के अंदेशे से, पूजा के शाइबे की वजह से नमाज जैसी इबादत को भी दो वक्तों में मकरूह तहरीमी करार दे दिया गया। शिर्क के अंदेशे और शाइबे की वजह से सामने चराग जल रहा हो, उसके सीध में खड़े होकर नमाज अदा न करो। यह अंदेशा हो सकता है कि तुम आग की पूजा कर रहे हो। इसीलिए कहा गया कि तस्वीरों वाले कपड़े पहनकर सामने तस्वीर लटकी हुई हो, इस मौके पे नमाज न पढ़ो। हो सकता है कि देखने वाले को यह लगे कि तुम तस्वीर की पूजा कर रहे हो। नमाज जनाजा नमाज होने के बावजूद भी रुकू और सजदा उसमें से खत्म कर दिया गया, यह अंदेशा ना हो कि कहीं मैयत को सजदा किया जा रहा हो। इसलिए नमाज का सजदा खत्म, नमाज का रुकू खत्म, लेकिन शिर्क का अंदेशा नहीं होना चाहिए। कब्रस्तान में खड़े होकर कब्र की तरफ हाथ उठाकर दुआ न करो। ऐसे इलाके में जहां पर गैरुल्लाह से मांगने का रिवाज हो, यह अंदेशा ना हो कि कहीं कब्र वाले से मांग रहा है। ये सब अहकामात क्यों है शरीयत में? कि तुम्हें ईमान में थोड़ा सा भी पार्टनरशिप अल्लाह गवारा नहीं करते, जिस तरह एक बाप अपनी बीवी में पार्टनरशिप गवारा नहीं करता। एक बीवी के कितने शोहर होते हैं, एक बच्चे के कितने बाप होते हैं। ज्यादा बाप होना फकर की बात नहीं है, शर्म की बात है। जब कोई बाप अपनी बीवी में पार्टनरशिप गवारा नहीं करता, जब कोई बेटा अपने माँ के साथ बाप का दर्जा पाने में, शोहर की हैसियत पाने में, और शरीयत में जहाँ बीवी के लिए, शोहर के लिए 1 से 4 तक निकाह की इजाज़त देने के बावजूद भी समाज की औरतें और लड़कियां अपने पार्टनर और सौकन गवारा नहीं करती हैं, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी इबादत में, सिफात में, जात में शिरकत कैसे गवारा कर लेगा? जब गैरत तुम्हें है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को उससे ज्यादा गैरत है, तो ईमान की अजमत की खातिर कई अहकामात शरीयत में रखे गए। रास्ते से गुजर रहे हैं एक बुजुर्ग, सड़क और गांव के दरवाजे बंद हैं, बादशाहों का जमाना, रात होने पर सड़क गांव का दरवाजा बंद हो जाता, सुबह दरवाजा खुल जाता। गोलकुंडा का दरवाजा देख लो, उसके बाद शहरों के दरवाजे समझना आसान होगा। उस जमाने में शहरों की हिफाजत के लिए फसील बनाई जाती, दरवाजे बनाए जाते, जिस तरह आज चेकपोस्ट बनाए जाते हैं। दरवाजा बंद है, पूछा क्यों? बादशाह का परिंदा उड़ गया है, पकड़ने के लिए आर्डर आया है कि दरवाजे बंद कर दो। बुजुर्ग ने कहा, कैसा बेवकूफ है, परिंदा उड़ने के बाद पकड़ने के लिए दरवाजे बंद नहीं किए जाते, जाल डाली जाती है। जिस अहमक को इतना तक पता नहीं है कि परिंदे को कैसे पकड़ा जाता है, उसे तख्त मिला है,
उसे बादशाहत और कुर्सी मिली है और फिर अपने दिल ही दिल में अल्लाह से कहने लगे, तेरी भी क्या अजीब शान है, ऐसे अहमकों को कुर्सी दे दिया, ऐसे बेवकूफों को कुर्सी दे दिया जिसे कब नोटबंदी का ऐलान करना नहीं मालूम, जिसे कब कर्फ्यू का और किसे कब लॉकडाउन का ऐलान करना नहीं मालूम, जिसे कब मईशत और इक्तसादियात के फैसले लेना नहीं मालूम, उसे तो सिर्फ चाय और पत्ती का अंदाजा मालूम हो सकता है। ऐसे अहमकों को आपने कुर्सी दे दी और हमें खाने के लिए खाना दो वक्त का नहीं, चप्पल पहनने के लिए पैर में जूते नहीं। ये शिकायत जब अल्लाह से हुई तो अल्लाह ने फौरन इल्हाम किया, क्या तुम चाहते हो कि उसकी बादशाहत उसकी हिमाकत और कुफ्र के साथ तुम्हें दे दी जाए और तुम्हारा फक्र व फाका तुम्हारे ईमान के साथ उसे दे दिया जाए। सजदे में गिर के रोने लगे, तौबा किया, अल्लाह हरगिज नहीं, वो बादशाहत जो कुफ्र के साथ हो उससे लाख दर्जे वो गुर्बत बेहतर है जो ईमान के साथ हो। अजमत पैदा करो अपने आप में, अपनी नस्ल में ईमान की अजमत। सहाबा की तालीम में बच्चों को बिठा बिठा कर, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाही वइन कुतिलता औ हुर्रिकता, छोटे बच्चे को बोल रहे हैं, मेरे प्यारे बेटे अल्लाह के साथ शिर्क न करो, ईमान का सौदा न करो, तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, तुम्हें शहीद कर दिया जाए, तुम्हें जला दिया जाए, लेकिन अल्लाह के साथ शिर्क न करो। सबसे पहली चीज़ अपनी नस्ल में ईमान की अजमत। दूसरी बात, अपनी नस्ल में हया और शर्म पैदा करो। बेशर्मी बेहयाई कुफ्र का हिस्सा है, शर्म और हया ईमान का हिस्सा है। अल हया शोबतुम मिनल ईमान, हया शर्म गैरत ये ईमान का बहुत बड़ा हिस्सा है। आपने फरमाया, अल्लाह ने हया का दरख्त जन्नत में बनाया, उसकी शाखें ज़मीन पे हैं, जो हया की टहनी को पकड़ लिया ये टहनी उसे जन्नत में पहुंचा देगी। बेहयाई बेशर्मी बेगीरती का दरख्त जहन्नम में है, उसकी टहनी दुनिया में है, जो इस बेहयाई की डाली को पकड़ लेगा यह उसे जहन्नम में पहुंचा देगी। शादी के दिन दुल्हन जिस कदर शर्मीली होती है, चेहरा झुका, नजरें झुकी, घूंघट पड़ा, कोई ठुड्डी पे हाथ रख के उठाया तो देखी वरना नजर नीचे है, जैसी शर्मीली वो एक रात या एक दिन में होती है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी जिंदगी वैसी शर्म और हया से गुजारे हैं। जन्नत की सैर करते हुए एक कुरैशी नौजवान के महल पे नजर पड़ी, देखने की तमन्ना हुई, आलीशान महल है, दाखिल होने को है तो फरिश्ते ने कहा, ये आपका नहीं है, ये कुरैशी नौजवान का है। कौन है? हजरत उमर का है। दाखिल नहीं हुए, वापस आ गए। आने के बाद हजरत उमर से तस्किरा करते हुए फरमाया, मैं जाना चाह रहा था, मुझे तुम्हारी गीरत याद आई, दूसरे के मकान में उसकी इजाजत के बगैर कैसे दाखिल हों, इसलिए दाखिल ना हुआ। अंदाजा करो, दुनिया का माहौल नहीं है, जन्नत का मंजर है, जन्नत का मंजर है। वहां अभी जिसका महल है उसे दिया नहीं गया है, लेकिन उसकी इजाजत के बगैर जाते हुए गीरत शर्म आती है, उसकी मर्जी के बगैर जाते हुए शर्म आ रही है। पांच पांच नमाजें कम होने के बाद फिर कम कराने के लिए जाते हुए शर्म आती है। ये सब अहादीस में मौजूद है। जो नबी नमाजें कम कराने के लिए अल्लाह के पास जाते हुए शर्मा रहे हैं, उमर के महल में दाखिल होने से शर्मा रहे हैं, आज उसका उम्मती दूसरों के घरों में, उनके मर्दों की गैर मौजूदगी में, दूसरों की महरमों में दाखिल हो रहा हो, उनकी इज्जत का खिलवाड़ हो रहा हो, बहू बेटी की इज्जत जा रही हो, जहां पर कोई नहीं है उस घर में नबी दाखिल नहीं हो रहे, जहां पर कोई महरम नहीं है वहां पर यह उम्मती दूसरों की औरतों के घर में दाखिल हो रहा है। जिस घर में शराई पर्दा नहीं है उस घर की भावज उसके देवर से महफूज नहीं है। जिस घर में शराई पर्दा नहीं है उस घर में साली अपने बहनवी से महफूज नहीं है।
दीनदार घरानों की बातें, ये कुर्ता, ये पैजामा, ये दाढ़ी, ये सारी चीजें बिल्कुल सुन्नत हैं, ये इस्लामी शाइर हैं, इसका एहतराम जरूरी है, लेकिन ये कामिल दीन नहीं है। इससे परे भी दीन है, इससे आगे भी इस्लाम है। घर का इस्लाम, हाल का इस्लाम, बेडरूम का इस्लाम, तिजारत का इस्लाम, वो सब कौन जिंदा करेगा? सुनो, दुनिया के यहूदी कुरान नहीं पढ़ते, दुनिया के ईसाई कुरान नहीं पढ़ते, दुनिया के हिंदू कुरान नहीं पढ़ते, वो पढ़ते हैं तो सिर्फ मुसलमान को पढ़ते हैं, वो मजहब को समझने के लिए मुसलमान को पढ़ते हैं। इस्लाम कैसा अच्छा मजहब है, मुसलमान खुद कितना पढ़ा है। इस्लाम में जिन अहकामात की तालीम दी गई है उनकी हिकमतें क्या हैं, मुसलमान खुद कितना पढ़ा है। मजहब को समझने के लिए मजहब के पढ़ने वाले पूरे मजहब में 5% होते हैं, बाकी 95% मजहब पे चलने वालों को देखकर अंदाजा लगाते हैं कि मजहब कैसा है। अगर मुसलमान आइडियल नहीं बनेगा, हमारे कुरान में ऐसा लिखा है, हमारी हदीस में ऐसा लिखा है, हमारी किताबों में ऐसा लिखा है, साहब किताबों में लिखा है, आपकी जिंदगी में तो नहीं दिख रहा है, आप तो वैसे नहीं दिख रहे हैं जिस मोहम्मद की आप बात कर रहे हैं, वैसे तो आप नहीं दिख रहे हैं। आइडियल वाला मुसलमान समाज में नहीं है, इसलिए तनज्जुली का शिकार है। वन तुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन, बुलंदी तुम्हें मिलेगी, इज्जत तुम्हें मिलेगी, ओहदे सल्तनत तुम्हें मिलेंगे, शर्त यह है कि तुम आइडियल वाले मोमिन बन के दिखाओ, कामिल मुसलमान बन के दिखाओ। मस्जिद का मुसलमान मस्जिद के बाहर मुसलमान नहीं है, मस्जिद का मुसलमान मस्जिद के बाहर मुसलमान नहीं है। मस्जिद में सजदे भी हैं, जिक्र भी है, दीन की मेहनतें भी हैं, दुकान पर बैठने की बात, वही सूदी मामला, वही डंडी मारना, वही झूठ बोलना, वही धोखाबाजी, ये सब चल रही है। मस्जिद का मुसलमान मस्जिद में तो इस्लाम कायम कर रहा है, लेकिन जहां इस्लाम दिखाने की ज़रूरत है वहां पर काफिर बन के दिख रहा है। वो शर्म वो हया ख़त्म हो गई नौजवानों से, लड़कों से, लड़कियों से। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को जब शहीद करने के लिए दुश्मन घर में दाखिल हुए, उनकी बीबी हज़रत नाइला रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा ने अपने शोहर को बचाने के लिए अपने सर से दुपट्टा हटाया, बाल लंबे हैं, बालों के आड़ में, दुपट्टे की आड़ में अपने शोहर को कर लिया कि एक औरत आगे आ रही है तो गैरतमंद मर्द औरत पर हाथ नहीं उठाएगा। इस नीयत से जब हजरत उस्मान की बीवी अपने सर से दुपट्टा हटाती हैं, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की जबान से उस वक्त जो जुमला निकला, तारीख ने जो उसे नोट किया, क्या फरमाया? खुदी खिमार की लाल, खुदी खिमार की लदखूलहुम अलैया आदम मिन हुरमति शारिक, अपना दुपट्टा ओढ़ लो, अपना दुपट्टा ओढ़ लो, मेरा मर जाना गवारा है, मेरे जीते जी तुम्हारे सर से दुपट्टा हट जाए गवारा नहीं है, मेरे जीते जी तुम्हारे सर से दुपट्टा हट जाए ये गवारा नहीं है। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, आसमान से गिर कर मेरे टुकड़े हो जाएं ये मुझे गवारा है, लेकिन किसी गैर महरम औरत के जिस्म की खुशबू मेरे नाक में जाए, उसके जिस्म को मेरा हाथ लगे, मुझे हरगिज ये गवारा नहीं है। हजरत लुकमान ने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाया, बेटा अगर नौबत शेर के पीछे जाने की आई चले जाना, अगर नौबत किसी गैर महरम लड़की के पीछे जाने की आई तो हरगिज ना जाना, शेर पलटेगा जान जाएगी, लड़की पलटेगी उसकी मोहब्बत में ईमान भी जाएगा। इब्ने कय्यिम जौज़ी रहमतुल्लाह ने लिखा है, 40 साल का मुअज्जिन अजान देते हुए गैर महरम लड़की पे निगाह पड़ गई, अजान रोक कर सीढ़ियों से उतर कर उस ईसाई के घर जाकर वो उससे ऑफर करता है, मुझसे, मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ, तू मुसलमान मैं ईसाई, मैं तुम्हारी खातिर मजहब छोड़ने तैयार हूँ, क्या प्रूफ, क्या दिखाऊं,
शराब पी के दिखाओ, खिंजीर का गोश्त खा के दिखाओ, शराब पिया, खिंजीर का गोश्त खाया, नशे की हालत में छत से गिर के मर गया। नाजायज मोहब्बत में ईमान के सौदे हो जाते हैं। कितने मुसलमान लड़के गैर महरम लड़कियों की मोहब्बत में पढ़ाइयां बर्बाद हैं। बेचारे माँ बाप रिक्शा चलाकर, ऑटो चलाकर, थैले उठाकर, मजदूरी करके, होटल में वेटर बनकर, ओनर की गालियां सुनकर, पाई पाई जमा करके बच्चे को पढ़ाने की खातिर कॉलेज की फीस, स्कूल की फीस, उसकी तमन्नाएं, उसकी किताबें, उसकी जरूरतें पूरी कर रहे हैं, और लड़के आवारा गर्दी में, अय्याशी में, इसमें मुब्तला होकर माँ बाप की तमन्नाओं पर पानी फेर देना और अपने फ्यूचर और मुस्तकबिल को बर्बाद कर देना, ये इनके लिए बहुत आसान बन चुका है। मुसलमान जिन कंसेशनों की बुनियाद पर जीना चाहता है कि हुकूमत की तरफ से 12% का वादा था, 4% मिलते थे, फला थे, सुनो, जिस कौम के अंदर जमीर मर चुका हो, वो कौम खुद से कुछ करना नहीं चाहती हो, उस कौम को हुकूमत की कंसेशनें कुछ भी तरक्की पर नहीं ले जाएंगी। जिस कौम का जमीर मर चुका है, वो कौम खुद से कुछ करना नहीं चाहती है। APJ अब्दुल कलाम कौन से कंसेशन से पढ़े हैं? अबुल कलाम आज़ाद कौन से कंसेशन से पढ़े हैं? अल्लामा इकबाल कौन से कंसेशन से पढ़े हैं? मोहम्मद अली जौहर कौन से कंसेशन से पढ़े हैं? दुनिया की वो तारीखी शख्सियतें अपनी मेहनत से पढ़े हैं। APJ अब्दुल कलाम गरीब घराना, गांव देहात का रहने वाला, एक रोटी माँ पकाती दिन भर के लिए, कभी भाई उसमें से आधी रोटी खा लेता तो आधी रोटी पे ही गुजारा करके मेहनत से पढ़ता। साथियों के पास साइकिल है स्कूल तक जाने के लिए, ये पैदल स्कूल तक जाके मेहनत से पढ़ता। माँ अगर गुर्बत का शिकायत करके मैं नहीं पढ़ा सकती तो मन्नत समाजत करता, मैं भूखा रहूंगा लेकिन पढ़ लूंगा। उसने अपना नाम चमकाया, मेहनत से पढ़ा तो अल्लाह ने इज्जत दी। आज मुसलमान लड़के एजुकेशन में पीछे हैं, जो डिग्रियां होनी चाहिए थी वो नहीं है, और मुसलमानों में एक भूत दूसरा सवार हुआ लड़कियों को पढ़ाने का। लड़के के पीछे पढ़ा पढ़ा के दिमाग खराब हो गया, नहीं पढ़ रहा है, फालतू टाइम पास कर रहा है। लड़कियों को तरकीब दे दी गई, लड़कियां पढ़ रही हैं, डिग्रियां ले रही हैं। 25 साल हो गए, 28 साल हो गए, 27 साल हो गए, PhD कर रही है, MBBS कर रही है, MD कर रही है, DM पढ़ रही है, फला डिग्री हासिल कर रही है। चलो फिर भी डॉक्टरेट करना समझ में आता है, कौम में नर्स और डॉक्टर की जरूरत है, लेकिन दूसरी डिग्रियां दिलाना कौम का जो आदत और मिजाज बन गया। याद रख लो, लड़कियां जब डिग्रियां हासिल करने के चक्कर में शादियों की उम्र से जब गुजर जाती हैं तो 100 में से 80% के दामन दागदार हो जाते हैं। इंटरनेट का जमाना, डेड बॉडी सामने रखी है, लड़के लड़कियां क्लासमेट सामने खड़े होकर उस नंगी डेड बॉडी का ऑपरेशन करना सीख रहे हैं। लड़का भी सतर देख रहा है, लड़की भी सतर देख रही है। 14 साल की बालिग लड़की 25 साल तक वो पढ़ रही है, और क्या उनका दिमाग नंगी डेड बॉडी रखकर उसमें रिसर्च करते हुए अपने बॉयफ्रेंड के साथ गंदे ख्याल पैदा नहीं होंगे? जब कुरान अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा से खिताब करता है, फला तगज़ाना बिलकौल फयत्मअ अल्लज़ी फी क़ल्बिही मरदुन वक़ुलना क़ौलन मारूफा, अज़वाज मुतहरात, नबी की बीवियां, उम्मत की माएं, इनके दरवाजे पर कोई सहाबी आए, चाहे वो सहाबी अबू बकर हो, उमर हो, अली हो, उस्मान हो, रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, वो भी आकर अगर कोई बात तुमसे पूछे, फला तगज़ाना बिलकौल, नर्म लहजे में बात ना करो, मीठी मीठी बातें ना करो। फयत माल लदी फी कल्बिही मरद, जिसके दिल में कुछ दाल काली होती है, फिर वो तुम्हारी नियत तो उसके उस तुम्हारे बारे में उसकी नियत गंदी हो जाती है। सहाबा के उस माहौल में अजवाज मुतहरात के पाकीजा घराने को जब अल्लाह का ये खिताब है, तो इस जमाने में लड़के लड़कियां को एजुकेशन के साथ पढ़ रही हो, दसियों साल उनकी दोस्ती हो रही हो, एक रिक्शे
से जाना, एक बस से जाना, एक बेंच पे बैठना, एक क्लास में बैठना, एग्जाम के मौके पर कापियां लेना देना, एग्जाम के मौके पर कापी मारना, एक दूसरे मौकों पर एक दूसरे को साथ देना, आउटिंग के लिए जाना, टूर के लिए जाना, एक साल, दो साल, आठ साल, दस साल, कोई लड़का कोई लड़की एक साल इस माहौल में रहे तो बताओ कौन गारंटी देगा कि उनके दिल पाक होंगे? किस भरोसे और एतमाद पर हम छोड़ रहे हैं अपनी बच्चियों को? कितने मुसलमान गरीब हैं? मुसलमानों की गुर्बत देखना हो, मस्जिद के इमामों की तनख्वाह, मदरसे के मुदर्रिसीन की तनख्वाहें और मस्जिद का चंदा देख लो, गुर्बत का पता चलेगा। लेकिन जब इनकी मालदारी देखना हो तो इनकी शादियां देखो, पता चलेगा कितने मालदार हैं। जलसों के लिए पैसे हैं, जोड़ों के लिए पैसे हैं, इस्तेमाद के लिए पैसे हैं, ये तो जायज़ और नेक काम है। हराम काम पेंशन हालों के लिए पैसे हैं, जहेज जोड़े की रकम के लिए पैसे हैं, बेटी की शादी में आवारागर्दी अय्याशी के लिए पैसे हैं, और तो और शादी में नचाने के लिए गाने के लिए पड़ोस मुल्क से गवैयों को बुलाकर 70-75 लाख का नजराना देने के लिए पैसे हैं, नाचने वालों के लिए पैसे हैं, आने वाले सियासी लीडर पर 5 लाख रुपए घुमा के फेंकने के लिए पैसे हैं, और अपने मेनू में 50 लाख रुपए खर्च करने के लिए पैसे हैं। गरीब से गरीब बेटी की शादी भी पैसा नहीं है, मस्जिद की गेट पे चंदा करके वो भीख मांग कर जोड़े की रकम देता है, भीख मांग कर आने वाले भिखारी को गाड़ी और बाइक देता है, जोड़े की रकम पूरा करने के लिए, जहेज की रकम पूरा करने के लिए वो झूठे वादे झूठी बातें करके भीख मांग रहा है। ऐसा समाज, लेकिन इस समाज में कोई एक गर्ल्स कॉलेज, गर्ल्स स्कूल खालिस इस्लामिक नहज पर, लड़कियों का दरवाजा अलग, लड़कों का दरवाजा अलग, पढ़ाने वाले अलग, क्लासेस अलग, ऐसा निजाम मुसलमानों के लिए जरूरत है ही नहीं है। दीनदार है, उलमा है, खवास हैं, अहले तबलीग जमात के हमारे साथी हैं, सब के सब सुने, दिल थाम के सुने, दिल थाम के सुने। बड़ी कदर की है उलमा ने, बड़ी इज्जत की है। अभी उसी इज्जत और कदर के साथ बोल रहे हैं, तहकीर के साथ नहीं बोल रहे हैं। सुन लो, जितना हमने अपने स्कूल कायम करने की तरफ तवज्जो नहीं दी, लाखों रुपए लुटाया। दीनदार की बेटी भी गैर के स्कूल में, दुनियादार की बेटी भी ईसाई मिशनरीज स्कूल में, वहां गैर के माहौल में, काफिरों के माहौल में गैर के साथ बैठेगी, उससे दोस्ती होगी, लड़की का रिश्ता, डेट, तारीख तय हो जाती है शादी की, अच्छे घराने में, खूबसूरत लड़का, अच्छे खानदान का, लेकिन उसके बावजूद, शादी का रिश्ता तय होने के बावजूद, अच्छे घराने का रिश्ता तय होने के बावजूद भी लड़की अपने बॉयफ्रेंड के साथ भाग रही है। कौन है? उसका क्लासमेट है, 10 साल उसके साथ पढ़ा है, एक ऑटो से आया है, एक बस से आया है, एक स्कूल में पढ़ा है। नहीं होगा ख्याल, गंदे ख्यालात नहीं आएंगे। हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा, अपनी बेटी को कुरान पढ़ाने के लिए हाफिज साहब के पास भेजूं, मौलाना के पास भेजूं? क्या फरमाया? पढ़ाने वाला हसन बसरी, जिसने 120 सहाबा से मुलाकात की है, जो नबी का सौतेला बेटा कहलाता हो, उम्मे सलमा का जिसने दूध पिया हो, सारे सलासिल तसव्वुफ के उस तक पहुंचते हो, ऐसा पाकीजा इंसान पढ़ाने वाला हसन बसरी, पढ़ने वाली खातून हसन बसरिया, राबिया बसरिया, पढ़ने वाली खातून ऐसी पाकीजा, पढ़ने की जगह बैतुल्ला, पढ़ने की किताब किताबुल्ला, अगर वो भी बगैर पर्दे के पढ़ रहे हों तो समझ लो तुमने अपनी बेटी को शैतान के हवाले कर दिया। जब उस पाकीजा माहौल में, पाकीजा नफूस का
बगैर पर्दे के पढ़ना भी खतरे से खाली नहीं है। तो बड़ी बड़ी लड़कियां बालिग होने के बाद भी ना भाई ले जा रहा, ना शोहर ले जा रहा, ना बाप ले जा रहा, खुद आ रही है, खुद जा रही है। जाने के बाद कॉलेज में कितना पढ़ रही है, उसकी अटेंडेंस कितने देख रहे हो, उसकी देर हाजिरी पे कौन पूछ रहा है। इमाम साहब 2 मिनट देर से आते हैं, 5 मिनट देर से आते हैं, शिकायत है। सुनो, जैसी कड़ी नजर अपने इमामों पे रखते हो 2 मिनट की ताखीर पर, वैसी कड़ी नजर अपनी औलाद पे रखो, तुम्हारी औलाद वली बन जाएगी। 2 मिनट की ताखीर पे शिकायत है, 2-2 घंटे की ताखीर पे शिकायत नहीं है। कॉलेज से 4 बजे आना चाहिए था, 6 बज गए, क्यों नहीं आई। सहेली के घर गई थी, फलां के घर गई थी, कितनी सहेलियां कितनी दीनदार हैं, कितनी सहेलियां जाल का आलेकार का काम कर रही हैं, कितनी गैर मुस्लिम मुसलमानों की सहेलियां दोस्ती के बहाने ले जाकर किसी गैर मर्द के साथ ताल्लुकात कायम करा रही हैं। मोहब्बत इंसान की फितरत में है, मोहब्बत इश्क इंसान के नेचर में है, या तो जायज करेगा या तो नाजायज करेगा, करेगा जरूर। और अल्लाह के नबी ने भी फरमाया, ला खैर फी मन ला यालफ वला यूलफ, उस मोमिन में कोई भलाई है ही नहीं है, ना कोई उससे मोहब्बत करे ना वो किसी से मोहब्बत करे, ये तो इसकी नेचर में है, लेकिन तुम उसे हराम मोहब्बत की तरफ ले जा रहे हो। सबसे पहला गुना इस उम्मत ने बड़ी आसानी के साथ गवारा कर लिया, वो है अपनी नस्ल के लिए इस्लामिक स्कूलों का कायम न करना। उलमा ने आज़ादी के बाद जिम्मेदारी ली, दीन की हिफाजत की, तो मदरसे कायम किए, लड़कों के भी लड़कियों के भी, कुरान की हदीस की फिकह की सब की हिफाजत, तशरी इशाद जैसी होना था वैसी हुई नहीं हुई वो अल्लाह के इल्म में है। अपने बस में जो करना था दुनिया के कोने कोने तक, अगर कोई इमाम कोई हाफिज कोई आलिम है वो इन्हीं मदारिस की बरकत है जिन्होंने आज़ादी के बाद हिफाजत दीन की खातिर दीनी इदारे कायम किए। लेकिन आज़ादी के बाद से असरी उलूम अंग्रेजी उलूम डॉक्टर इंजीनियर लायर फला फला बनने के लिए दुनियादार तबके को जो जिम्मेदारी निभानी चाहिए थी उसने निभाया नहीं। वेंचर्स बनाओ, आउटर्स में जाके वेंचर्स बनाओ, पोते के लिए, नवासे के लिए, नवासी के लिए, दामाद के लिए, होने वाले दामाद के लिए, हो गया दामाद के लिए, अभी रिश्ता करना है जिसके यहाँ रिश्ता करना है, रिश्ता तय होने के बाद बेटी घर जाने से पहले घर देखा जाएगा, एसी फिट करेंगे, पलंग वहाँ अलमारी लाएंगे, मेरी बेटी को उसके घर में दामाद के घर में वैसी राहत जैसे यहाँ थी, वो सारा सामान पहुँचाना है। नस्लों की फिक्र के लिए वेंचर्स कायम करने, बिल्डिंगें बनाने, अपार्टमेंट्स बनाने, सबके लिए पैसा है, लेकिन नहीं है तो नस्ल को पढ़ाने के लिए स्कूल कायम करने के लिए पैसा नहीं है। डूब मरना चाहिए उस कौम को जो अपनी नस्ल को पढ़ाने के लिए स्कूल कायम करना समझ में नहीं आ रहा है। गैरों के स्कूल में पढ़ेंगे, थोड़ी बहुत गीरत है ईमान है तो जाके स्कूल के हेडमास्टर से कहेंगे, हमारी बच्ची ये कपड़े नहीं पहनती, हमारा बच्चा ये कपड़े नहीं पहनता। 80% मुसलमानों का एरिया है, 80% मुसलमानों का एरिया है। बताओ जब 80% मुसलमानों का एरिया है, मुसलमान उस एरिए में कपड़े की दुकान खोलेगा, मैकेनिक शॉप खोलेगा, जूते चप्पल की दुकान खोलेगा, इन सब को अपना बिजनेस का मैदान बनाएगा। जबकि इस वक्त सबसे ज़्यादा बिजनेस अर्निंग इनकम अगर है तो वो स्कूलों में है, वो कॉलेजों में है। एक एक सीट लाखों में बिक रही है, हजारों के फीसेस हैं, इसमें भी अर्निंग है, इसमें भी इनकम है, लेकिन क्यों मुसलमान स्कूल कायम करने की तरफ तवज्जो नहीं दे रहा है। लड़कों के अलग, लड़कियों के अलग, कोई एजुकेशन नहीं,
कोई एजुकेशन नहीं जिसमें आग जलाने के लिए सूखी लकड़ियां भी रख दो और उधर से पेट्रोल भी रख दो और फिर ये कहो कि नहीं ये तो अपनी अपनी जगह रहेंगे, आग नहीं जलेगी। चूंटियों के सामने शक्कर डाल दो और फिर ये कहो कि नहीं ये चूंटियां बड़ी शरीफ हैं, ये मुशीराबाद की चूंटियां हैं, हमारी इजाजत के बगैर ये शक्कर के करीब नहीं जाएंगी, हमसे पूछ के ही जाएंगी। बाढ़ के करीब बैल भैंस को छोड़ दो और ये उम्मीद लगाओ कि नहीं ये उस इलाके के बैल भैंस हैं, हमें पूछे बगैर ये बाढ़ में मुंह नहीं डालेंगे, घास नहीं खाएंगे। ऐसी तवक्को रखना हिमाकत है। जहां पर जवान लड़की के सामने जवान लड़के को बिठा दिया जाए और फिर ये तवक्को रखो कि हमारी बच्ची उससे ऐसा कोई ताल्लुक नहीं रखेगी, बड़ी शरीफ बच्ची है, राबिया बसरिया है, आप हसन बसरी हैं। ये तल्ख और कड़वी हकीकतें जो आज देखना पड़ रहा है कि हमारी बच्चियां ये जो ताल्लुकात हो रहे हैं को एजुकेशन अपने इस्लामिक स्कूल नहीं होने की वजह से। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने ज़माने में फरमाया था, आजकल जो कॉलेजों में स्कूलों में बेहयाई बेदीनी और कुफ्र का इर्तदाद का जो माहौल उस ज़माने में हजरत थानवी ने देखा और सुना, क्या फरमाया, कॉलेज के दाखिले से फालिज का दाखिला बेहतर है, कॉलेज के दाखिले से फालिज का दाखिला बेहतर है। फालिज हो गया, पैरालिसिस अटैक हो गया तो क्या होगा, एक हाथ एक पैर पड़ जाएगा, जिस्म का हिस्सा मजबूर हो जाएगा, अंदर दिल में ईमान महफूज रहेगा। तो फालिज अगर अटैक होगा तो जिस्म को तकलीफ होगी, ईमान गारत नहीं होगा, लेकिन आज का अगर कॉलेज अटैक हो गया तो ईमान ही खतरे में पड़ जाएगा। इसलिए हजरत थानवी ने अपनी किताबों में लिखा, अगर कॉलेज की लड़की से निकाह हो रहा है पूछ लो कलीमा आता कि नहीं आता है, मुसलमान है कि नहीं है पहले मालूम कर लो। उस जमाने की बात है और आज क्या हाल होगा। अब इस बात को सही समझे बगैर बाज़ मुसलमान ये कहते हैं कि हम अपनी औलाद को नहीं पढ़ाना क्या, हम अपनी औलाद को नहीं पढ़ाना क्या, कौन बोल रहा नहीं नक्को पढ़ाओ। लेकिन पढ़ाने का ये तरीका जिसमें गैरों के साथ बैठना पड़ रहा हो, बेपर्दगी हो रही हो, वहाँ पर आजू बाजू को एजुकेशन का सिस्टम हो, ये पढ़ाने का तरीका कौन सिखाया, इसी को एजुकेशन के साथ कोई बनता है। टीचर जो सबक पढ़ा रहा, जो लेसन पढ़ा रहा है प्रोफेसर, वो सबक दिमाग में जाना चाहिए, तवज्जो नज़र बोर्ड की तरफ टीचर की तरफ होनी चाहिए। उसके लिए बाजू लड़की का बैठना क्यों ज़रूरी है, उसके लिए सामने लड़की का होना क्यों ज़रूरी है, कौन सा लेसन पढ़ाना चाह रहे हो, कौन सा दिमाग बनाना चाह रहे हो। तो ये को एजुकेशन का सिस्टम, हजरत अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, एक साहब ने आकर पूछा कि हजरत सवाबे जारिया के लिए कुछ काम करना चाहता हूँ। हजरत ने फरमाया, खालिस मदरसे वाला हूँ, बोल सकता हूँ मस्जिद बना दो, मदरसे में दे दो, सवाबे जारिया रहेगा, लेकिन इस वक्त दीन का जो अहम काम मुझे नज़र आ रहा है और जो सवाबे जारिया मुझे समझ में आ रहा है, बोल सकते हैं मस्जिद में सीढ़ियों की ज़रूरत है, पेंटिंग की ज़रूरत है, एसी की ज़रूरत है, मीनार की ज़रूरत है, ये तोड़ के वो बनाओ, वो तोड़ के ये बनाओ, ये सब बनाते रहने की ज़रूरत है, लेकिन नहीं, इस वक्त जो दीन और सवाब का काम समझ में आ रहा है वह है मुसलमानों का अपने स्कूल कायम करना। जिस तरह मस्जिद बनाने को सवाब समझते हो, मदरसा बनाने को सवाब समझते हो, अपनी इस्लामिक स्कूल बनाने को भी सवाब समझो और वो भी सवाब जा रहा है, उससे इर्तेदाद और कुफ्र जो दाखिल हो रहा है उसका सद्दे बाप उसके अलावा किसी और से हो ही नहीं सकता है। मदरसे में कितने बच्चे आ रहे हैं, कितनी बच्चियाँ आ रही मदरसे में पढ़ने के लिए, 2 से 3%, बाकी कितने फीसद मुसलमान लड़के लड़कियाँ स्कूलों में जा रहे हैं, वहां उन्हें कुफर और शिर्क से इर्तदाद से बचाने का निजाम कौन रख रहा है। कहीं कहीं तो सिर्फ लड़के लड़कियों की शिकायतें नहीं, कहीं कहीं तो स्टूडेंट्स और टीचर की भी शिकायतें हैं, कहीं कहीं तो लड़कियों की इज्जत और उनका दामन तो खुद उसके पढ़ाने वाले प्रोफेसर के हाथ से साफ हो चुका है। ये तल्ख हकीकतें सिर्फ किस बुनियाद पर इनकार करने हम तैयार हैं, हमारी बच्ची वैसा नहीं करती, बस
कुछ तो भी रहन दो, समाज में कुछ तो भी होता रहन दो, लेकिन हमारी बच्ची वैसा नहीं करती। ये हुस्ने जन, ये बेजा एतमादी, ये जरूरत से ज्यादा अपनी औलाद पे भरोसा उन्हें बर्बाद कर रहा है। रंगे हाथ पकड़ के फोन करने के बावजूद भी अपनी बेटी का जुर्म तस्लीम करने वाले कर तैयार नहीं है वो बेगीरत बाप, वो बेगीरत शोहर उसकी बीवी का जुर्म रंगे हाथ पकड़े जाने के बावजूद भी तस्लीम करने तैयार नहीं है। सिर्फ किस बात पर के हम वैसे नहीं हैं? चलिए नहीं है, ना हमारी है ना आपकी है, सबकी बेटियां बेटियां हैं, सबकी बहनें बहनें हैं, सबकी बहनों बेटियों की इज्जत अपनी इज्जत है, ना तुम्हारी ना हमारी में कोई फर्क है। लेकिन थोड़ा सोचो, मार्केट में समाज में जो ये वीडियोस देखने में आ रहे हैं, वहां जो लड़कियां पकड़ी जा रही हैं वो कहां से आई हैं? बारिश के खतरों से टपकी हैं, जमीन के अनाज से उगी हैं, या अमेरिका और बर्तानिया से आके यहाँ पर बसी हैं? किसकी हैं? चलो फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो बिला तकल्लुफ बेझिझक दिल पे हाथ रखकर, तुम में से कितने नौजवान ऐसे होंगे जिनकी कोई ना कोई गर्लफ्रेंड होगी, कहाँ से आई? जिब्राइल को बोल के मंगवा लिए। अब भी अगर हकीकत तस्लीम नहीं है कि समाज की बच्चियां ही आवारा हो रही हैं, अब उस कौम का अल्लाह ही भला। अब भी अगर अपनी बच्चियों को पर्दे में रखने तैयार नहीं है, वो शर्म वो हया दिलाने तैयार नहीं है, कितने वाकियात, जिस तरह एक डॉक्टर लाखों हजारों मरीजों का इलाज, वो जाहिर का भी अंदर का भी उस जगह का भी इलाज जो किसी और को वो दिखा नहीं सकता, दसियों बीमारों का इलाज डॉक्टर करता है, उसके सतर की जगह उसके शर्मगा की जगह भी देखकर डॉक्टर इलाज करता है, ऐसे ही समाज में जो जो बुराइयां पाई जा रही हैं वो सारी बुराइयों की खबर वक्त के रहबरों के पास पहुंचती है। जब बाप रोते हुए आके कहता है कि मेरी बेटी ऐसा कर दी, जब भाई रोते हुए आके कहता है कि मेरी बहन ऐसा कर दी, जब कोई रिश्तेदार आके रोता है कि हमारी नाक इज्जत कट गई, तब पता चलता है कि ये सीने उलमा के ऐसे ही भरे हुए नहीं हैं, ये दसियों खानदानों के उजड़ जाने की आंसुओं से भरे हुए हैं, उनके राज से भरे हुए हैं। तब जाके वो मजबूर होते हैं झिंझोड़ने पर, सुधार लो अपनी नस्ल को, वो दिन देखना ना पड़े कि तुम्हारी गोदों में पलने वाली, तुम्हारा खून पसीना खाकर बड़ी होने वाली नस्ल तुम्हारे खिलाफ पुलिस स्टेशन में जाकर ये एफआईआर दर्ज कराए कि मुझे मेरे बाप से डर लग रहा है, मुझे मेरे भाई से डर लग रहा है, मुझे सिक्योरिटी चाहिए। किसके साथ जाने के लिए? आवारा बॉयफ्रेंड के साथ जाने के लिए, जिन माँ बाप ने पल पल उसकी हिफाजत की, लम्हा लम्हा उनकी निगाहों ने इंतजार की घड़ियां बांधी कि मेरी बेटी 4:30 हो गए आ रही होगी, 5 हो गए आ रही होगी, बुखार है हॉस्पिटल ले जाओ, फला है, ऐसी उम्मीदों से पालने वाली माँ बाप के खिलाफ बेटी जाकर एफआईआर दर्ज करा रही है कि मुझे इनसे डर लग रहा है। अब इससे ज्यादा आईना दिखाना मुश्किल है, समाज का खुला रंग दिखाना इससे ज्यादा मुश्किल है। मुमकिन है कि बाज अल्फाज सख्त हों, लेकिन ये जब मर्ज बढ़ गया, गटर भर गया और समाज अपनी गलती तस्लीम करने तैयार नहीं है, तो फिर जाहिर सी बात है उस मौके पर एक्शन नॉर्मल हालात से ज्यादा लिया जाता है, उस मौके पर ऑपरेशन के फैसले किए जाते हैं। ये पहला जुर्म तस्लीम करे, और खुली बात अगर कही जाए, कितनी तंजीमें हैं, कितनी जमातें हैं, कितनी जमियतें हैं, है अपना कोई स्कूल जिसमें लड़कियों को खालिस इस्लामिक तौर तरीके में पढ़ाने का सिस्टम हो? 80% मुस्लिम आबादी में ईसाइयों का सेंट मैरी रहेगा, सेंटेंस रहेगा, 90% बुर्का पहनी हुई लड़कियां वहां जाके पढ़ के आएंगी। क्यों गीरत नहीं जागती है? क्यों शर्म हया पैदा नहीं होती है? अपनी नस्ल को बढ़ाने के लिए इस्लामिक स्कूल कायम करने का दिमाग क्यों नहीं आ रहा है?
दूसरा बड़ा जुर्म और दूसरा बड़ा सबब मुसलमान लड़कियों का गैरों के हवाले होने में, मुसलमान नौजवान लड़कों और उनके माँ बाप का शादी की फजूल खर्ची और आवारगी। गरीब लड़की है, चार बेटियां हैं, हम और हमारे अकाबिर उन बुज़ुर्गों ने वो मंज़र उनकी बहनों का, उनके बूढ़े बाप का जब वो रोते हुए बयान करते हैं, उनकी निगाहों के सामने रहता है, जब वो पांच पांच बेटियों का रिश्ता नहीं कर पाता है और हर रिश्ता करने के लिए आने वाला लाखों का मुतालबा करता है, दस दस साल से रिश्ते के इंतज़ार में उम्रें खपती जा रही हैं, एक फोन, कब से रिश्ता देख रहे हैं, 20 साल की उम्र से हमने अपनी बेटी का रिश्ता देखना शुरू किया, आज मेरी बेटी की उम्र 42 साल की है, ये किसी और की नहीं, ये बराह रास्त मैं अपनी बात बता रहा हूं, 20 साल की उम्र से मेरी बेटी का रिश्ता देखना शुरू किया गया, आज 42 साल की उम्र है, ताकत नहीं रिश्ता करने की, हर आने वाला ये जोड़ा दो, वो जहेज दो, वो घोड़ा दो, वो जनाजा दो, वो कफन दो, वो कब्र की जमीन खरीद के दो, जब ये मुतालबात आते रहेंगे तो कहां से, बाप थक हार कर छोड़ दिया, अब रिश्ता तू खुद तलाश कर ले। अब वो लड़की मजबूर होकर, क्या गीरत हम में और तुम में ही है, गरीब लोगों में गीरत नहीं है, मिडिल क्लास वालों में गीरत नहीं है, गीरत मालदारी का हिस्सा है, वो गरीब बाप, वो मिडिल क्लास का बाप क्यों अपनी बेटी को किसी कॉलेज, अपनी पढ़ी लिखी बेटी को, खूबसूरत लड़की को किसी होटल में वेटर बनाकर, किसी कंपनी में नौकर बनाकर, और कहीं किसी मेडिकल शॉप में काम करने के लिए, कहीं किसी शॉपिंग मॉल में, कहीं किसी मॉल में, कहीं पर भी क्यों भेज रहा है, क्यों वो लड़की जहां पर उसे किसी की दुल्हन बनकर किसी का घर सजाना चाहिए था, वो क्यों गाहकों की निगाहों की लज्जत बनी हुई है, जब वो कमाने के अड्डों पर जाएगी, जब वो मॉल्स में, शॉपिंग मॉल्स में जाएगी, वहां इख्तलात नहीं होगा, वहां दोस्तियां नहीं होंगी, वहां मोहब्बतें नहीं बढ़ेंगी, वहां पर एक दूसरे की हमदर्दी, एक दूसरे के दुख सुनाए नहीं जाएंगे, वहाँ मेरे घर के हालात ऐसे हैं, मेरी बेचार बहनें हैं, मेरा बूढ़ा बाप है, ये सब हालात एक दूसरे को सुनना सुनाना नहीं होगा, फिर उसके बाद प्लानिंग आगे की मोहब्बत के रास्ते नहीं खुलेंगे। जब रंगे हाथ लड़की पार्क में एक गैर के साथ पाई जाती है, उसके बूढ़े बाप से कहा जाता है कि तुम्हारी बेटी फला पार्क में इस तरह दिख रही है, महल्ले की नाक कट रही है, आप तो अच्छे आदमी हैं, अपनी बेटी को समझाओ, तो बाप कहता है कि 10 साल से इंतज़ार कर रहा हूँ रिश्तों का, हर आने वाला 5 लाख से नीचे उतरने तैयार नहीं है, कहाँ से पूरा करूं, पेट पालना मुश्किल हो रहा है। उस लड़की के पार्कों में आवारागर्दी करने में जहां उसका कसूर है, वहां उन मुसलमानों का, उन जवानों का, उन माँ बाप का जो अपने बेटों का सौदा करने के लिए मार्केट में बकरों और बैलों की तरह मंडी में लाकर बेटों को बेचते हैं कि हमें 5 लाख दो, 10 लाख दो, 12 लाख दो, 15 लाख दो, तब हम ये रिश्ता कबूल करेंगे, वो रिश्ता करने वाले नहीं है, वो अपने बेटे का रिश्ता नहीं कर रहे हैं, वो बकरीद के मौके पर या हफ्तावारी मंडियां जहां पर बकरे बेचे जाते हैं, वो अपने बेटे को बेचने के लिए मार्केट में लाया है, वो बेगीरत बाप है। उस लड़की के इस जुर्म में ये समाज भी दाखिल है, इसका भी दखल है। एक तरफ मुसलमान लाखों रुपए का मुतालबा करके शादी कर रहा है, दूसरी तरफ कोई गैर मुस्लिम, कोई पैसा नहीं चाहिए, हम फ्री में कर लेंगे, हम पैसा देके कर लेंगे, मजबूरी है, दवा दारू हम कराएंगे, हालात ख़राब हैं, हम मदद करेंगे, जब ये ऑफ़र कर रहा हो, क्या 2 साल पहले इन हैदराबाद के वो बेगीरत मुसलमानों ने देखा नहीं, 6 बच्चों की औरत को एक मुसलमान तलाक दे देता है, 6 बच्चों की माँ को एक मुसलमान तलाक दे देता है। इस मौजूदा समाज में कोई औरत 6 बच्चों के साथ कैसे पल सकती है,
कौन उससे दूसरा निकाह करेगा, कहां से कमा के वो 6 बच्चों को पालेगी। देखा नहीं कि उस माँ के साथ एक गैर मुस्लिम ने कहा, तुम्हें तुम्हारे 6 बच्चों के साथ मैं अडॉप्ट करने तैयार हूँ, शर्त यह है कि मेरा मजहब कबूल कर लो। उस मुसलमान ने अपने 6 बच्चों के साथ मंडप पे आग के फेरे लेकर उस गैर के साथ जिंदगी बसर करने का फैसला किया। जो नहीं रंगती है, तकलीफ दर्द नहीं होता है, हमें तो सिर्फ 2 आहें 2 अफसोस, मगरमच्छ की 2 आंसू बहाकर फिर अपने वही पुराने रवैये पर। थोड़ी बहुत गीरत है, लड़कियां वो गाड़ी में बैठी हुई मिली उसको पकड़ो, तुम उसके साथ जा रही, शर्म नहीं आती, फला नहीं करती, उसका वीडियो बना दो, उसके बाद अपलोड कर दो, हो गया, बहुत बड़े हीरो बन गए, मुजाहिद बन गए, जिम्मेदारी अदा हो गई। इस तरह करने से चलो तुम्हें अरे दिल को तसल्ली हो जाएगी कि हम कुछ कर रहे हैं, लेकिन क्या वहां से हटा के भेजने के बाद वो लड़का वो लड़की दोबारा नहीं मिलेंगे? मुतमईन हो गए इससे, क्या फिर ये केस वापस नहीं आएगा, ये हालात फिर नहीं आएंगे? अरे जहां पर शादियां हो जाने के बाद भी रिश्ता तोड़कर अपने बॉयफ्रेंड के पास जा रही हो, तुम इससे तसल्ली हासिल कर रहे हो कि हम थोड़ा रोक देंगे तो बस खत्म हो जाएगा मसला। उसने जुरात कैसे की फला गैर के पीछे बैठने की, वो इतनी बेशरम बेहया कैसे बन गई, उसका सबब क्या है, ये नहीं सोचा। थोड़ी बहुत जो गीरत है, हजरत मौलाना अहमद उबैदुर रहमान साहब दामत बरकातहू फरमाते हैं, कोई लड़की किसी के साथ इस तरह मन देखी जाती सुनी जाती है तो गीरत आती है, मार देंगे, फलां करेंगे, हमारी इज्जत जा रही है, फलां हो रहा है, सलामत तुम्हारी गीरत, सलाम है तुम्हारी गीरत को। लेकिन जब अपनी शादी के मौके पर जोड़ा जहेज का मुतालबा करते हो तो उस मौके पर समझ लो उस बेटी को उस बहन को दूसरे के साथ जाने को तुमने मजबूर किया है, तुम्हारे इस मुतालबे ने उसके साथ जाने पे मजबूर किया है। हजरत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नौमानी साहब दामत बरकातहू फरमाते हैं, पढ़ी लिखी लड़कियां गैर मजहब की इस्लाम पर रिसर्च करने के बाद कहती हैं कि इस्लाम जैसा मजहब उसे रिसर्च करने के बाद इससे बड़ा बेहतर मजहब कोई है ही नहीं है, लेकिन हम छोड़ के अपना मजहब आ नहीं सकती, क्यों? मुसलमानों के समाज में कटनम की रस्म है, हम इधर से आ जाएंगे तो हमारे माँ बाप हमारा बैकाट कर देंगे, अब इधर हमें कोई अपनाने की जब बारी आती है तो हमसे पैसे मांगता है, अब हम ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे, इस कटनम की रस्म ने हमें इस्लाम में दाखिल होने से रोक के रखा है। शादी की फजूल खर्चियों से मुतालबात से बताओ, इस जमाने में मुसलमानों को कॉलेजों की जरूरत है या पेंशन हालों की जरूरत है? पेंशन हाल बन रहे हैं, पेंशन हाल में 1 दिन का 3.5 लाख खर्च है, 4 लाख खर्च है, भारी से भारी पेंशन हाल, लेकिन जो 4 लाख का पेंशन हाल बुक कर रहा है, 1.5 लाख का पेंशन हाल बुक कर रहा है, उस बाप को और उस जैसे 10 बाप समाज में हैं, 100 बाप समाज में हैं, लेकिन वो 100 के 100 मिलकर एक इस्लामिक स्कूल की फिक्र नहीं, एक गरीब बच्ची की शादी की फिक्र नहीं, और वो गुजरात का गैर मुस्लिम अपनी बेटी की शादी में सादगी से शादी करके 40 से 50 गरीबों को घर बनाकर उसके शादी के दिन गरीबों को गिफ्ट कर रहा है, वो गैर मुस्लिम है, और इधर मुसलमान अपने पैसे शराब में अय्याशी में आवारगी में उड़ा रहा है। पैसे नहीं होने की शिकायत नहीं, खर्च करने के सही रास्ते तलाश नहीं हुए हैं, नस्ल की हिफाजत के जगह तलाश नहीं की गई है। जब तक ये शादी की फजूल खर्चियां ख़त्म नहीं होंगी उससे पहले अपनी बेटियों के गैरों के साथ जाने की शिकायत करना बंद कर दो, हक ही नहीं है शिकायत करने का और हक ही नहीं है इस पे आंसू बहाने का, ये ना हक रोना है, रोने का जिसे हक ही नहीं है वो रो रहा है, जरूरत ही नहीं है रोने की, क्योंकि हमने करने के लिए कुछ तय किया ही नहीं है। अल्लाह माफ फरमाए, हजरत मौलाना अहमद उबैदुर रहमान साहब दामत बरकातहू फरमाते हैं, अल्लाह के नबी ने 23 साल की छोटी सी जिंदगी में
फ़आल उम्मत बनाई थी। जो बोलो फट से कर देंगे, जो बोलो फट से कर देंगे, जो कहो हुक्म मानने के लिए तैयार हैं। ऐसा काम करने वाली उम्मत अल्लाह के नबी बना के गए थे, वो फ़आल उम्मत आज क्या हो गई? कव्वाल उम्मत बन गई। कुछ भी करना हो माफ फरमाएं, कुछ भी करना हो जलसा रख दो साहब, शकील बिन हनीफ का फितना आ गया जलसा रख दो साहब, फयाज का फितना आ गया जलसा करेंगे साहब, फलां फितना आ गया जलसा करेंगे साहब। उसकी अजमत है, उससे फ़ायदा होगा, लेकिन थोड़ा ये सोचो, हमारे महल्ले में 100 आदमी शकील बिन हनीफ के आ गए, जलसे से आए, मीटिंगों से आए, कैसे आए? फयाज के 100 आदमी आ गए, कैसे आए? ना कोई जलसा, ना कोई सदर, ना कोई सेक्रेटरी, ना कोई फला, जमीनी मेहनत से आ रहे हैं फितने, और हम ये धुआंधार तकरीर और जलसे से सारे फितनों को यूं हटा देंगे जैसे हजरत उमर ने मदीने की आग को रुमाल से भगा दिया था। उनकी मेहनत का मैदान कैसे है और हमारी मेहनत का रुख किधर जा रहा है? वो फर्द फर्द तक पहुंचकर दिमाग खराब कर रहे हैं और हम चंद को जोड़ने के बाद मुतमईन हो रहे हैं। जमीनी लेवल पे जो कर रहे हैं वो असल हीरो हैं। घर घर पहुंचकर मुस्बत मेहनत, मैदानी मेहनत, ग्राउंड लेवल पे जो काम कर रहे हैं वो असल मुजाहिद हैं। इससे एक आदमी के अंदर जलसों से फायदा क्या होगा? शूर बेदार होगा, जैसा इससे पहले कहा गया, एहसास जागेगा। लेकिन ये काफी नहीं है, इसके बाद काम शुरू होता है, इसके बाद जिम्मेदारियां पड़ती हैं। ये कर लेने के बाद हम बैठे सुने कहे अपना दुखड़ा सुनाए फला हुआ, मार्केट में जितनी लड़कियां जा रही हैं सब वो ये सुनकर के भाई आज फला मस्जिद अजीजिया में जलसा हुआ है, इसके बाद से हम किसी गैर लड़की के साथ नहीं जाएंगे, किस जलसे की बरकत से? ऐसे होंगे काम? या इसके बाद हमें काम करना पड़ता है, इसके बाद हमें जिम्मेदारियां ओढ़ना पड़ता है, यहां से एहसास लेना पड़ता है। इस कौम में वो एहसास जब तक बेदार नहीं होगा कि हम जमीनी लेवल पे काम करेंगे, उस वक्त तक हम रोकथाम नहीं कर सकते। फर्द फर्द तक मेहनत करने की कोशिश, वक्त पर बच्चों और बच्चियों की शादी कर देना। 14 साल में लड़की बालिग हो रही है, शादी कब हो रही है? 24 साल में। 10 साल का अरसा जो गुजर रहा है बालिग होने के बाद, किस पाकिजा माहौल में रह रही है? लड़का बालिग हो रहा 15 साल में, शादी हो रही 30 साल में। ये 15 साल का अरसा बालिग होने के बाद पाक दामनी से गुजरेगा। रात की तन्हाइयों में वो मोबाइल में क्या देख रहा है? कितने नौजवान ऐसे हैं जो शादी के काबिल नहीं हैं, उनकी तन्हाइयों के दागदार होने की वजह से। ये शादियों में ताखिर देरी क्यों? अभी हमारा बच्चा शादी के लायक नहीं हुआ, नालायक है वो। क्यों नालायक है? बैंक बैलेंस नहीं है, उसकी अपनी जॉब नहीं है, उसका अपना बैकग्राउंड नहीं है, जाती मकान नहीं है। शर्म आनी चाहिए उन लड़कियों के बाप को जो लड़के का रिश्ता तहकीक करते हुए पूछते हैं बच्चे का खास जाती मकान है, जाती मकान है? अरे जब तुम्हारी शादी हुई थी तो तुम्हारा जाती मकान था? जाती मकान हैदराबाद में कितनों का है बताइए, और किराएदार कितने हैं? जाती मकान की बुनियाद पर रिश्ते करते हैं, तो अब ये जाती मकान हैदराबाद जैसे शहर में बना के जब शादी करेगा तो ये करना या इसके बच्चे करना शादी? कोई मामूली चीज़ है जाती मकान बना लेना? शर्म भी मालूम होना चाहिए। क्या आप सवाल कर रहे हो? ये जाती मकान का सवाल लड़के के रिश्ते से क्या ताल्लुक है? जाती मकान बन गया तो क्या ये गारंटी है कि आप अपनी बच्ची को सुकून से रखेगा? यानी झगड़े सिर्फ किराएदार मोहल्लों में होते हैं, जाती मकान वाले तो बस वो फरिश्तों की नस्ल से होते हैं। कैसा दिमाग है? रिश्ते करने का मेयार क्या है? किस बुनियाद पर रिश्ते हो रहे हैं? ईंट से ईंट जुड़ लेने से घर बनता है, दिल नहीं बनता है, दिल से दिल जुड़ने से घर आबाद होता है। कितने मालदारों के घरानों में 6 महीने के बाद तलाक उलाक के वाकियात नहीं आ रहे, और कितने गरीबों के घर में सुकून की जिंदगियां नहीं है। मेयार क्या है जाती मकान होने नहीं होने का?
वक्त पर शादी नहीं करना, शादी करने में ताखीर करना, और लड़कियों का जॉब करने की फिक्र, लड़कियों को बड़ी डिग्रियां दिलाने की फिक्र क्यों? माफ करें, जो अपनी लड़कियों को पढ़ा रहे हैं, अगर वो डॉक्टरेट कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, होना चाहिए, उसके अलावा कुछ और कर रहे हो, क्या मकसद है? दो मकसद हैं, एक अच्छा रिश्ता आएगा, बस। बाकी हम भी जानते हैं कि मेरी बेटी ये डिग्री, वो डिग्री, वो डिग्री करने के बाद जॉब करेगी नहीं करेगी, लेकिन क्यों पढ़ा रहे हो? रिश्ता अच्छा आएगा। और दूसरा मकसद, अगर खुदा ना खास्ता शादी होने के बाद कभी हालात बिगड़ गए, खुला तलाक हो गई, तो फिर मेरी बेटी ये डिग्री से जॉब करके जी लेगी। जिस बेटी को पढ़ाने में ही ये नियत आ गई कि अगर खुला तलाक होगी तो जॉब करके जी लेगी, उस रिश्ते में पायदारी कैसे आएगी? वो रिश्ता सलामत से कैसे रहेगा? अभी से सोच लिया तलाक खुला हो सकती है। इसी वास्ते जब ये सोच समाज की मार्केट में आई तो जाके मैरिज बेरू में देख लो, मैरिज बेरू में देख लो, 100 बाय डेटा जाहिल लड़कियों के हैं, 200 बाय डेटा एजुकेटेड लड़कियों के हैं, क्योंकि बाप ने सोचा था खुला तलाक हो सकती है। ये सोच बदलेगी कैसे? अब तो समझते हैं मौल साहबों को क्या मालूम, मौल साहबों को क्या आता, ये सिर्फ कुरान हदीस समाज की बातें, ज़मीन की बातें, इनको क्या मालूम ज़माना कहीं और जा रहा है और ये किधर और जा रहे हैं। ठीक है साहब, हम किधर और जा रहे हैं, ज़माना कहीं और जा रहा है, लेकिन आप अपने बच्चों को देख लो वो किधर जा रहे हैं, हमें ना देखो उनको देख लो वो किधर जा रहे हैं, लड़की किधर जा रही है, लड़का किधर जा रहा है, उनको देख लो। बच्चियों को हया वाला लिबास पहनाने के लिए कहा जाता है, मौल साहब से बोलते हैं अभी 5 साल की बच्ची है, 7 साल की बच्ची है, इसको पर्दा बुरखा ये कपड़े, आस्तीन होना नहीं होना, ये गला होना नहीं होना, ये सब बातें। इस्लाम जितना फ्रीडम दिया है वो थोड़ा आज़ादी तुम भी दो। ये मौलवियों का मजहब है, ये कुरान हदीस का मसलक नहीं है, फला नहीं है। सुन लो, लिख लो, दिल की तख्ती पे लिख लो। लोग ये जो बहाने बनाते हैं कि छोटी बच्ची है, फला है, अभी ये है, वो है, लोग छोटी बड़ी उम्र का लिहाज निकाह करने के लिए देखते हैं, मुंह काला करने के लिए नहीं देखते। खानदान शादी करने के लिए देखते हैं, बदकारी करने के लिए खानदान नहीं देखते। सूरत अच्छी खराब रिश्ता करने के लिए देखते हैं, जिना करने के लिए नहीं देखते। छोटी बच्चियों के रेप के वाकियात नहीं हो रहे हैं, छोटी बच्चियों के बदकारी के वाकियात, कश्मीर का वाकिया, हाथरस का वाकिया, ये सब वाकियात में कितनी बड़ी थी वो लड़कियां, जिसे 7-7 दिन तक 3-3 दरिंदों ने उसे अपनी हवस का निशाना बनाया है। फिर ये कैसी सोच के छोटी बच्चियां हैं, ये कैसी बेहयाई का लिबास, किस समाज में हम बच्चियों को पाल रहे हैं, और वहाँ हया पर्दा बुरका कैसा। हज़रत उम्मे खल्लाद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा, जवान बेटा उनका नबी की हिफाजत में शहीद हो गया, खबर मिलते ही पहुँची, मेरा बेटा इंतकाल हो गया, शोहर नहीं है, ये सहारा था वो भी चला गया, लेकिन कैसे आ रही हैं नबी के दरबार में, पूरे बुरके के साथ, हया के साथ। बेटे की लाश देखकर आंखों से आंसू हैं, लेकिन आवाज़ बाहर नहीं आ रही है, चेहरे से निकाब नहीं हटा। ये बुरका पर्दा हया देखकर हज़रत कैस बिन हाजिम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, अल्लाह की बंदी तेरा बेटा मर गया, लेकिन फिर भी ऐसे गम के मौके पर जिस जवान बेटे की लाश उसकी माँ के सामने रखी हो, वो माँ कितना रोएगी, गम करेगी, लेकिन ऐसा हया बुरका पर्दा। ताज्जुब से जब सहाबी ने पूछा तो उस माँ ने क्या बेहतरीन जवाब, सारी उम्मत की मुसलमान बेटियों को सुनाना और सुनना चाहिए, क्या बेहतरीन जवाब उन सहाबिया ने दिया, फरमाया मेरा बेटा मरा है, मेरी हया नहीं मरी है।
मेरा बेटा मरा है, मेरी हया नहीं मरी है। इन अजरा इबनी अजरा उ हया ई, अगर मैं अपना बेटा खोई हूं तो क्या अपनी हया शर्म भी खो दूं, बेहया बन जाऊं। अल्लाह के नबी ने सुन के फरमाया, इबनु की लहू अजरु शहीदैन, अल्लाह तेरे बेटे को दो शहीदों का सवाब देगा। वो बुरखा वो हया उस समाज में, फरहंग आसिफिया डिक्शनरी की किताब है, हज़रत मौना सईद अहमद दहलवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, घर को आग लग गई, आग बुझाने की चक्कर में बाहर भागा लोगों को बुलाने, मेरी एक बेटी उसी आग में जल गई, और घर में मेरी बीवी हमल से प्रेगनेंसी है और दूध पीता बच्चा साथ में है, लोग आग बुझाने की फिक्र में है लेकिन अंदर जो औरत है उसे बाहर लाना है। एक नौजवान हिम्मत करके दरवाज़ा तोड़कर या दीवार तोड़कर दाखिल होकर पुकार कर कहता है कि कहाँ है, हाथ दे दो मैं तुम्हें पकड़ के बाहर ले जाता हूँ, हाथ दे दो मैं तुम्हें पकड़ के बाहर ले जाता हूँ। ऐसे आग लगे माहौल में जान बचाने के लिए जो आया है, उसकी आवाज़ सुनकर वो माँ, वो उम्मत की बेहतरीन बहन क्या कहती है, गैर मर्द की आवाज़ है, मैं हाथ में हाथ नहीं दे सकती, गैर मर्द की आवाज़ है, मैं हाथ में हाथ नहीं दे सकती। आग लगे घर में जल जाना गवारा है, गैर के हाथ में हाथ देना गवारा नहीं है। और आज गैर के हाथ में हाथ नहीं, उसकी गोद में बैठने तैयार हैं, बिस्तर गरम करने तैयार हैं, हराम नस्ल जन्म देने तैयार हैं। कितनी बहनें मुसलमानों की 2018-19-20 इन तीन सालों की रिपोर्ट, और ऐसे आदमी ने रिपोर्ट जमा की है जो हर रजिस्टर मैरिज में जाकर वहाँ पर लगे हुए रजिस्टर के फोटोज और उनका डेटा जमा करके उसने रिपोर्ट लिखा। तीन साल के अरसे में मुसलमानों की 1.5 लाख बेटियाँ गैरों के साथ गई हैं। बस अब इससे ज़्यादा आईना दिखाने की ताकत नहीं है। अब भी अगर नहीं संभले, नहीं सुधरे, तो फिर आने वाली नस्ल मस्जिदों में नहीं मंदिरों में दिखेगी, आने वाली नस्ल मरने के बाद कब्रिस्तान में नहीं शमशान घाट में दिखेगी। अगर किसी की बेटी या बहन के साथ ऐसा हो चुका, उनसे दरख्वास्त है, घर का दरवाज़ा खुला रखो, सुबह का भूला शाम घर वापस आ जाए उसे भूला नहीं कहते, उसे मौका दो, उससे ताल्लुक़ रखो। उस बेटी को बच्चे हो जाने के बाद भी समझाते रहो कि अब भी हम तेरे माँ बाप हैं, अब भी तू हमारी बेटी है, वापस आ जाओ। ये गीरत जब होनी थी तब नहीं थी, और अब ये बेगीरती को गीरत का नाम देकर उस आने वाली बेटी के लिए दरवाज़ा बंद न करो। कई वो नौजवान और कई वो फिक्रमंद दर्दमंद दिल रखने वाले, अभी हज़रत मौना मुफ्ती गियास साहब दामत बरकातुम ने सुनाया, दुबई के होटल में वेटर का काम करने वाली लड़कियों से बात करते हुए हमारे एक दोस्त ने ऐसे ही बेतकल्लुफी से जब हालात मालूम किए तो पता चला उस होटल में 3 लड़कियां मुसलमान हैं और वो यूपी दिल्ली की रहने वाली हैं। कैसे यहां पहुंच गई, कैसे आ गई यहां पर होटल में काम कर रही हैं? कहने लगी, एक आदमी के मोहब्बत में फंस गए, वो गैर मुस्लिम था, उसने कहा मेरी जॉब दुबई में है, वहीं जाके सेटल हो जाते हैं। यहाँ आने के बाद हमें पता चला कि धोखा था, उसने भी इस्तेमाल किया, दोस्तों ने इस्तेमाल किया, बिलाखिर हमें होटल और इस फला ये चलता है उसके हवाले हमें बेच दिया गया है, और ये दिन भर का काम होटल में काम करना, झाड़ू देना, फला करना, इसकी कोई सैलरी नहीं, करते क्यों? गाहक तलाश करने के लिए करते हैं। वापस चलो अपने गांव, मैं वादा करता हूँ, ले जाने की जिम्मेदारी लेता हूँ। अब किस मुंह से हम वापस हो सकते हैं? घर का पता दो, मैं माँ बाप से बात करना चाहता हूँ। पता मिला इसरार पर उनके माँ बाप से कांटेक्ट किया, कहने लगे जिस दिन वो यहाँ से भागी उसी दिन से वो हमारे लिए मर गई, अब हमारे दरवाजे बंद हैं उसके लिए। ये हकीकतें और ये वाकियात दसियों घरानों में हैं, ना शहर बचा, ना गांव देहात बचा, ना दुनियादार बचा, ना दीनदार बचा, सबके घरों में हैं।
कौन किस दर्द और कुड़न के साथ जी रहा है, जिस पे गुजरा उसे मालूम है।